Hello everyone, I am Monica. In this video, I am going to explain Sonnet 18th, written by William Shakespeare. William Shakespeare was a poet of Elizabethan age. He is the greatest poet and dramatist of English literature. He has written 37 plays, which include historical plays, tragedies, and comedies. He has also written a sonnet sequence consisting of 154 sonnets. Sonnet 1 to 126, addressed to Mr. W.H., who was Shakespeare's friend, and Sonnet 127 onwards, the central character is Dark Lady, who was his beloved. The rhyme scheme of Shakespearean sonnet is AB AB, CD CD, EF EF, GG. Today we will do Sonnet 18th. The poem is addressed to the poet's friend, the Earl of Southampton. So let's start the poem. Shall I compare thee to a summer's day? Compare means तुलना करना, दी means you, तुम, summer's day गर्मियों का दिन. In this line, the poet compares his friend's beauty with a summer day. कवि कहते हैं कि क्या मैं तुम्हारी तुलना गर्मियों के दिन से करूं? वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर गर्मियों के दिन को अच्छा माना जाता है क्योंकि वहाँ पर मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत ज़्यादा ठंड रहती है, बर्फ़ गिरती रहती है. तो अगर कोई किसी दिन सूरज निकला है, हल्की हल्की सी वहाँ गर्मी है, तो उस समर डे को बहुत ही अच्छा दिन माना जाता है उन कंट्रीज़ में. तो यहाँ पोएट कहते हैं शैल आई कंपेयर दी टू आ समर्स डे. वो अपने फ्रेंड के लिए कह रहे हैं कि क्या मैं तुम्हारी तुलना गर्मियों के एक दिन से करूं? दो आर्ट मोर लवली एंड मोर टेम्परेट. टेम्परेट मीन्स मॉडरेट, प्लीजेंट, विनर्म, शांत. तुम गर्मियों के दिन से भी कहीं ज़्यादा प्यारे और ज़्यादा विनर्म हो. यहाँ पोएट अपने फ्रेंड के लिए कह रहा है कि क्या मैं तुम्हारी तुलना गर्मियों के दिन के साथ करूं? तुम तो गर्मियों के दिन से भी ज़्यादा लवली, ज़्यादा प्यारे और ज़्यादा शांत हो. रफ विंड्स डू शेक द डार्लिंग बर्ड्स ऑफ मे. रफ विंड्स तेज हवाएं, शेक मीन्स हिलाना, डार्लिंग प्यारी, बर्ड्स कलियाँ, मई का महीना. तेज कर्कश हवाएं मई के महीने में खिलने वाली कलियों को, सुंदर कलियों को हिलाती हैं. द हार्श विंड्स शेक द लवली बर्ड्स इन द समर सीजन एंड समर्स लीज हैथ ऑल टू शॉर्ट अ डे. लीज मीन्स टाइम पीरियड, समयावधि. और गर्मियों का जो टाइम पीरियड है, जो समयावधि है, वो बहुत ही कम है. मीन्स गर्मियाँ थोड़े से समय के लिए ही आती हैं. सो इन दीज लाइन्स द पोएट कंपेयर्स हिज फ्रेंड्स ब्यूटी विद द समर डे. ही सेज दैट हिज फ्रेंड इज मोर लवली एंड मोर जेंटल देन द समर डे. समटाइम्स द रफ एंड हार्श विंड्स shake the lovely birds in the summer season. The time period of summer is very short. On the other hand, the beauty of his friend is immortal. So these lines present tribute to the beauty of the poet's friend. Because this is a sonnet, sonnet means 14 lines poems, and this is Shakespearean sonnet, and Shakespeare wrote 3 quatrains followed by couplet. So in first quatrain, the poet compares the beauty of his friend with a summer day. Now the next quatrain. Sometimes too hot the eye of heaven shines. Eye of heaven is used here for sun. Suraj, shines, chamakna. And of
is his gold complexion dimmed. Gold complexion is here used for the sunlight. Dimmed means मध्यम पड़ जाना, कि कई बार तो कुछ बार तो ऐसा होता है कि जो सूरज की रोशनी है वो बहुत तेज़ चमकती है, और कई बार ऐसा होता है कि सूरज की रोशनी डिम पड़ जाती है, मध्यम पड़ जाती है, जब सूरज बादलों के पीछे छिप जाता है. एंड एवरी फेयर फ्रॉम फेयर समटाइम्स डिक्लाइंस. डिक्लाइंस मीन्स पतन हो जाना, कि हर सुंदर से सुंदर चीज़ एक टाइम ऐसा आता है जब ढल जाती है. बाई चांस हो सकता है वो भाग्यवश बाई चांस ढल गई हो, और नेचर्स चेंजिंग कोर्स या प्रकृति के बदलते हुए स्वरूप की वजह से उस पर नेगेटिव इफ़ेक्ट पड़ा हो और वो बदल गई हो. अनट्रिम्ड. अनट्रिम्ड मीन्स अनकट. लेकिन उसके मित्र की जो सुंदरता है वो तब तक जीवित रहेगी जब तक लोग उसकी कविता की इन लाइंस को पढ़ते रहेंगे. मीन्स विलियम शेक्सपियर ये कह रहे हैं कि कितनी ही सुंदर चीज़ हो वो समय के प्रभाव से ढल जाती है, परंतु उसके मित्र की जो सुंदरता है वो हमेशा ऐसे ही रहेगी. क्यों? क्योंकि मित्र के बारे में विलियम शेक्सपियर ने कविता लिखी है, और मित्र की सुंदरता हमेशा उसकी इन पंक्तियों में, इस कविता में जीवित रहेगी. So in this quatrain the poet says that the sun is sometimes very hot and sometimes it is covered with clouds. In this world every beautiful thing loses its beauty one day, but his friend's beauty will not fade away. It will remain constant in this poem. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou owest. Eternal means अनंत. Fade means मंधम पड़ जाना. Possession अधिकार, खजाना. Now shall death brag, thou wanderest in his shade. Brag means डींगे मारना, शेखी बधारना. When in eternal lines of time thou growest. But thy means your, but thy eternal summer shall not fade. तुम्हारी अनंत सुंदरता फेड नहीं होगी, ख़त्म नहीं होगी. Nor lose possession of that fair thou owest. तुम अपनी सुंदरता पर अपना अधिकार कभी नहीं छोड़ोगे. Nor shall death brag, thou wanderest in his shade. मृत्यु कभी इस बात के लिए डींगे नहीं मारेगी कि इसने तुम्हें अपने प्रभाव में ले लिया है. मीन्स मौत ने तुम्हें ख़त्म कर दिया है. ऐसा भी कभी मृत्यु डींगे नहीं मारेगी. When in eternal lines of time thou growest. और तुम अनंतता तक इसी तरह से ग्रो करते रहोगे. So in this quatrain the poet says that the beauty of his friend will not fade away with the passage of time. He will remain constant as long as time itself lasts. Death cannot boast that it has taken his away. Now, couplet. So long as man can breathe or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Breathe means सांस लेना. So long as man can breathe. जब तक इस दुनिया में लोग सांस लेते रहेंगे, जब तक इस दुनिया में लोग अपनी आँखों से देखते रहेंगे, तब तक so long lives this and this gives life to thee. तब तक तुम मेरी कविताओं में जीवित रहोगे. लोग इस कविता की पंक्तियों में तुम्हारी सुंदरता के बारे में सदैव पढ़ते रहेंगे. तो इस तरह से पोएट ने अपने फ्रेंड को एक ट्रिब्यूट दिया है, एक श्रद्धांजलि दी है. सो इन दिस पोएम शेक्सपियर कंपेयर्स द ब्यूटी ऑफ हिज फ्रेंड विद द ब्यूटी ऑफ द समर. ही सेज दैट हिज फ्रेंड्स ब्यूटी will live so long as man breathe
and read his verses. Thank you.